Hello, I am Dr. PPP. I am the Celebrity Guru Award winning author of the book, You Are the Celebrity, available on Amazon. I am the marathon man who ran 6 marathons in my lifetime by God's grace and your blessings. First two marathons in 1 year. Middle two marathons are in 2 weeks. Last marathon in 1 week. I am the Himalaya Guru, who is climbing the Mount Everest, the Himalayas, by December 31st, 2020. Life is the movie, you are the celebrity. Life is the marathon, you are the marathoner. Life is the book, you are the author. If the celebrity guru can write, so can you. If the marathon man can run, so can you. If the Himalaya Guru can climb, so can you. Meet the Canadian Indian Dr. PPP. हाँ जी, हम दुनिया के बेहतरीन से कंट्री हिंदुस्तान के बेहतरीन सा राज्य गुजरात, जिन्होंने दुनिया को जिसने दुनिया को गांधी दिया, वो गुजरात के छोटे से गांव जुलासर में पैदा हुए है। और आज हम कॉन्वर्सेशन करने जा रहे हैं अबाउट इनटॉलरेंस। इनटॉलरेंस बहुत ही बढ़िया और इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और हमारे साथ गेस्ट है अली रजा। अली रजा इन द हाउस, सो अली रजा आई एम वेटिंग फॉर यू टू सेंड मी द रिक्वेस्ट। यस अली रजा भाई, आई एम वेटिंग फॉर योर रिक्वेस्ट। ओके एंड यस हियर आई गॉट द रिक्वेस्ट। ओके ओके सो आई एम इन द प्रोसेस ऑफ एडिंग सेलिब्रिटी फ्रॉम पाकिस्तान, मुल्तान के सुल्तान, नन अदर देन अली रजा। सो सेंड लेट्स ऑफ हार्ट्स ऑल देन लाइक्स एंड शेयर इट, बिकॉज दिस इज द amazing message you are going to hear in your lifetime. Yes, because this is the important topic. The amazing person our guest is Ali Raza. I'm in the process of adding you, Ali Raza. Okay, I got the message that declined. Let me do it again. Okay, I'm doing it again. Let's see what happens. Okay, so again I got the decline, brother Ali Rajabhai, decline message. Oh brother, make sure your phone must be horizontal. Again decline, brother, something is missing. I don't know what is missing, but yes, from my side I did add you 4 times already. Yes, you are. Please change your camera direction, please. Ali bhai. Yes. Awesome. Oh, back it. Bring it back. That's it. Awesome. It's not good. I mean, okay. Something mistaken. Okay. Yes. Nice. So let me introduce you properly, introduce myself properly, and we'll go from there. Hello, I'm Dr. PPP. I am the Celebrity Guru Award-winning author of the book, You Are the Celebrity, available on Amazon. I'm the marathon man who ran 6 marathons in my lifetime by God's grace and your blessing. First 2 marathons in 1 year, middle 2 marathons in 2 weeks, last 2 marathons in 1 week. I'm the Himalaya Guru who is climbing the Mount Everest, the Himalayas, by December 31st, 2020. Life is the movie, you are the celebrity. Life is the marathon, you are the marathoner. Life is the book, you are the author. If the celebrity guru can write, so can you. If the Himalaya guru can climb, so can you. If the marathon man can run, so can you. I'm super excited to present you all the way from Multan, Pakistan, Multan ke Sultan, none other than
Ali Raza, the celebrity from Pakistan, the Pakistan has ever created. So, Assalamu alaikum, Ali bhai. Kaise hai aap? Walaikum assalam. How are you? I'm good. Awesome. I'm happy. Alhamdulillah. Yes, I love your English. Your English is awesome. Your smile is a celebrity smile. Amazing. I'm not a good boy. But, Pravin, ye video ka mere khayal mein kuch sahi nahi ho raha. Like, aapki taraf se sahi hai. Mere khayal mein ye dono sahi nahi aa raha. Aapke wala theek aa raha, lekin ye dusra jo hai, mere wala ye thoda sa ajeeb stretch ho raha hai. Aapki taraf theek hai ye? मेरे को तो बढ़िया दिखाई रहा है आपका और मेरा दोनों का. हाँ जी बढ़िया मेरे और से है. वो कनेक्शन भी बढ़िया है और वो साउंड क्वालिटी भी बढ़िया है. हाँ जी. और हमारे व्यूअर आपको कैसा क्वालिटी लग रहा है? डोंट आपको अच्छा लग रहा है? सो राइट डाउन यस और सेंड लॉट्स ऑफ हार्ट्स वाउज एंड लाइक एंड शेयर इट बिकॉज दिस इज द अमेजिंग कॉन्वर्सेशन यू नो यू नेवर एवर हियर इन योर लाइफ टाइम. And this is the amazing topic. Topic is intolerance. Intolerance. So, हाँ जी पहले तो अपना तारुफ करवाइए अली भाई. Well, तारुफ कुछ ज्यादा नहीं है मेरा. मैं मुल्तान से हूँ इस टाइम और मैकेनिकल इंजीनियरिंग का स्टूडेंट हूँ और साथ साथ कुछ सोशल वर्कर भी हूँ. तो आई लाइक टू टॉक अबाउट थिंग्स एंड आई लाइक टू टॉक टू न्यू पीपल. So, हमेशा आपसे बात करने का तो एक अलग ही मजा रहता है क्योंकि आप इतने एनर्जेटिक हैं कि क्या बात करें बंदा बाप पर. मैं देखता रहता हूँ आप हमेशा ही किसी ना किसी के तो पता नहीं आपके पास इतना टाइम आप कैसे मैनेज कर लेते हैं. हमें तो टाइम नहीं मिलता. एक तो स्टडीज कैजुअल की वजह से, दूसरा कुछ और रूटीन्स होती हैं उसकी वजह से. लेकिन आप माशाल्लाह बड़ा जबरदस्त थम्स अप. बहुत बहुत शुक्रिया आपने जो तारीफ के फूल बांध दिए उसके लिए. और आप इंजीनियर हो, वो मेरा सपना था इंजीनियर बनने का. तो हमने यहाँ आके मैं वो आर्मी में ज्वाइन हुआ एज द इंजीनियर. सो कनेडियन आर्मी में ज्वाइन होके इंजीनियर मैं ज्वाइन हुआ था. दूसरा आपने पूछा कि कैसे मैं मैनेज करता हूँ, तो यही हुआ है कि यू लव व्हाट यू डू. दैट्स द बेसिक सीक्रेट ऑफ सक्सेस. मैंने हजारों सेलिब्रिटी का इंटरव्यू लिया है, उनके ऑटोग्राफ्स लिए, फोटोग्राफ्स लिया है, टाइम चांस मिला तो इंटरव्यू लिया है. और वो बेसिक जो एसेंस है वो सबको मिलने के बाद, जो मेरी बुक में भी मैंने शेयर किया है, वो बेसिक एसेंस ये है कि सक्सेसफुल पीपल लव व्हाट दे डू एंड दे डू व्हाट दे लव. तो ऐसा उनका सपना होता है ना, तो उनका सपना उनको बच्चे की तरह रुलाता है और बच्चे की तरह हंसाता है. और कभी कभी नहीं, नॉट कभी कभी, मोस्ट ऑफ द टाइम रातों की नींद भी हराम कर देता है बिकॉज सपना उतना बड़ा होता है. बिकॉज वो अपने लिए नहीं जीते है, लोगों के लिए जीते है. उनका सपना होता है अपने लिए नहीं होता है. हाउ टू मेक मोर देन द डेंट इन द यूनिवर्स. सो ये बेसिक सीक्रेट है. वैसे आपने कहा कि मैंने तारीफों के फुल बांध दिए, तो शायद मैंने हिसाब बराबर किया था जो लास्ट टाइम आपने तारीफों के फुल बांधे थे. तो मैंने कहा चलो लगे हाथ आपको वो कर दे चुका दिया जाए. एंड दैट्स ट्रू. दैट्स बेसिकली दैट्स हाउ सक्सेसफुल पीपल टॉक. सक्सेसफुल पीपल टॉक यू नो पॉजिटिव अबाउट द अदर पर्सन एंड अदर पर्सन टॉक अबाउट पॉजिटिव अबाउट अदर पर्सन. सो दैट्स हाउ इट वर्क्स यू नो. And broke people talk about weather, sports, news, traffic and TV, you know, जो ऐसे बातों में उलझे जाएंगे अपनी जिंदगी और यू नो अपने दिन. और आप कि भाई यार उसका एंड ही नहीं है. अब वेदर आप क्या कंट्रोल करते हो वेदर यार, यू नो बाहर है, इधर ठंडी है, गर्मी है, स्नो है, रेन है, मगर आप वेदर कंट्रोल नहीं करते हो. बाहर ठंडी है तो यार गर्म कपड़े पहनो, बाहर को बार मना गर्मी है तो मना लाइट कपड़े पहनो, और क्या यार एसी चालू करो और क्या, राइट? सो लेट्स गो डीप डाइव टू द टॉपिक. आवर टॉपिक इज इंटॉलरेंस. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपने चूज किया है. सो अकॉर्डिंग टू यू इंटॉलरेंस क्या है? डिफाइन कीजिए आप इंटॉलरेंस. वेल मैं ये समझता हूँ कि हमें इंटॉलरेंस, मैं इंटॉलरेंस को पहले तो इस तरह लूंगा कि हमें दूसरों की बात एब्जॉर्ब करने की भी हमारे में बर्दाश्त नहीं रही. मेरे ख्याल में हम टॉलरेट नहीं कर पाते किसी भी इशू पर. कोई एक छोटी सी बात भी हो तो हम उसे एब्जॉर्ब नहीं कर पाते. हम उस पर फौरन से रिएक्शन देते हैं. अगर कोई किसी ने कुछ लाइक लाइटली से भी आपको कुछ इख्तलाफ से, आपकी राय से इख्तलाफ कर दिया, तो हम उस पर प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स देते हैं और बड़ा लाइक जैसे हम उसको कहते ना ईंट का जवाब पत्थर से देने की कोशिश करना. तो इंटॉलरेंस एक तो ये है. इंटॉलरेंस वैसे
और भी तरह से हम देखें तो हम जो जिन इश्यूज में हम डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते वहां पर भी हम टॉलरेट करने की बजाय हम उसे अपना इशू बनाकर उस पर लड़ने की नौबत तक आ जाते हैं. लाइक हम रिलीजियस टॉपिक पर किसी और लाइक बात कहाँ हुई कहीं कहाँ नहीं हुई हम उसका खुद पर अपना इशू बनाकर उस पर बहस करना शुरू कर देते हैं. पॉलिटिक्स पर हम लाइक हमारे कोई भी अगर पॉलिटिकल जिनको हम तौर पर सपोर्ट कर रहे होते हैं मैं किसी को सपोर्ट कर रहा हूँ आप किसी को सपोर्ट कर रहे हैं तो हम उन दोनों में लाइक वो ऊपर से बेशक वो जो लोग हैं वो आपस में एक दूसरे को टॉलरेट कर रहे हो लेकिन हम उनकी बिहाफ पर हम आपस में नफरतें पाल लेते हैं. तो लाइक ये इंटॉलरेंस बड़ी डिफाइंड सी इसकी वो है टाइप. तो मैं यही समझता हूँ कि इंटॉलरेंस अभी तक तो इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम एक दूसरे के खिलाफ राय से किस तरह एक दूसरे को इख्तलाफ राय को एब्जॉर्व करें. इख्तलाफ राय होना बहुत ज़रूरी है होनी भी चाहिए क्योंकि हर किसी का एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है लेकिन इख्तलाफ राय पर लड़ाई नहीं होनी चाहिए. तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इंटॉलरेंस अभी है और इसे इरेडिकेट करने की ज़रूरत है. और मैं ये भी समझता हूँ सॉरी टू से कि पाकिस्तान में इंटॉलरेंस सबसे ज़्यादा नहीं तो लाइक एक बड़ा इशू है और सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान से भी ज़्यादा इंटॉलरेंस लेवल जो है वो शायद इंडिया में है. आप इंडिया से मैं बॉर्डर की बिहाव पर बात नहीं कर रहा मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ क्योंकि हम चीज़ों को देखते हैं तो हमें एहसास होता है लाइक या तो फिर आपका मीडिया वो दिखा रहा है जो हमें नज़र आना है लाइक ये सारा हमें हमारे तक जो इन्फॉर्मेशन पहुँच रही है वो तो मीडिया के थ्रू ही पहुँच रही है. तो हम लोग कुछ इश्यूज़ पर सपोर्ट कर जाते हैं मतलब कि हम कुछ इश्यूज़ पर टॉलरेट भी कर जाते हैं. किस तरह अगर हमारी क्रिकेट टीम को ही देख लें तो वहाँ अगर हमारी क्रिकेट टीम किसी तरह कुछ बुरा परफॉर्म करती है तो हम फिर भी यही कह रहे होते हैं कि तुम जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है फिर भी मतलब ये बड़ा अच्छा वो उन्होंने स्लोगन लिया हुआ है पाकिस्तानी ने. लेकिन आपकी क्रिकेट टीम की बिहाव पर अगर मैं बात करूं तो वो मेरे ख्याल में आपकी क्रिकेट टीम के लिए इंडिया वापस जाना ही बड़ा मुश्किल हो जाता है. तो यार क्रिकेट क्रिकेट है गेम गेम है और दूसरे इश्यूज भी हैं सब इश्यूज होते हैं लेकिन हर चीज को टॉलरेट हर चीज पर टॉलरेट करना बहुत जरूरी है. टॉलरेंस होना बहुत जरूरी है और ये एक सबसे बड़ी जरूरत है. आप किसी भी सोसाइटी किसी भी आप अपने घर में भी रहे तो घर वालों की बात बर्दाश्त ना करें तो आप घर नहीं रह सकते. आप किसी क्लास में रहे तो क्लास में अगर बात बर्दाश्त ना करें तो क्लास में सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है. इस तरह आप इंडस्ट्री में जाए प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म में जाए या कहीं भी जाए मेरे ख्याल में टॉलरेंस की सबसे ज्यादा जरूरत है. और अभी तक आपको बोलने का मौका देते हैं उसके बाद नहीं तो मैं तो शुरू ही रहूंगा. आपने सुना होगा कि जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि. व्हाट यू फोकस इट एक्सपांड्स. ये पानी की बॉटल है देखने का तरीका बहुत होता है. एक तरीका है कि भाई पानी की बोतल एम्प्टी है. दूसरा तरीका है कि पानी की बोतल इतना पानी है. दूसरा तरीका है सही बात है. तीसरा तरीका ये है कि पानी की बोतल ये बोतल फुल है अभी तो लेट्स से 5% ऑफ वाटर 95% ऑफ एयर. ये तीसरा तरीका है. मगर चौथा तरीका मैं बताता हूँ. द वाटर बॉटल इज रिफिलेबल. ये बॉटल है रिफिलेबल है. जितनी दफा आप भरना चाहते हो भर सकते हो. तो 95% लोगों ने दो ही एग्जाम्पल सुने हो के बॉटल के बारे में कि आइदर बॉटल फुल है कि बॉटल एम्प्टी है. सही बात है ना. दो ही है. मैं चार के साथ आया हूँ. मैं चार के साथ मोदी जी ने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने क्या जी मैं एक पांचवा तरीका ऐड करना चाहूंगा क्योंकि साइंस का स्टूडेंट हूं तो मेरी सोच थोड़ी सी अजीब भी चलेगी. वो ये कि मेरे ख्याल में बोतल कम्प्लीटली फिल है. ये और बात है कि कुछ पानी और कुछ हवा है तो लेकिन है वो तीसरा मैंने बोला ना वो तीसरा था कि 5% वाटर है या 95% हवा है तो बोतल फुल है वो तीसरा है. वो मैंने सुना था इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के थ्रू मैंने सुना था. मगर मेरा चौथा सुनिए. वाटर बॉटल इज रिफिलेबल. सही बात है. तो नाउ मेरे वियर को मैं कहता हूँ कि आप कौन से लेवल वाले हैं. पहला लेवल वाटर बॉटल इज एम्प्टी राइट. दूसरा लेवल वाटर बॉटल इज ओनली 5% फुल. दूसरा लेवल है. तीसरा लेवल है वाटर बॉटल इज फुल
with 5% water and 95% of air. So, तीसरा है. And चौथा वाला है, water bottle is refillable. जितनी दफा आप भरना चाहते हो भर सकते हो. तो ये चार तरह की mentality है. तो मेरे व्यूअर, मैं आपका रिस्पॉन्स चाहता हूँ. आप कौन सी मेंटालिटी वाले हैं? लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री और लेवल फोर? एंड आई वुड लव टू हियर फ्रॉम यू. सही बात है. ओके, दूसरा एग्जांपल मैं देता हूँ जब तक हमें आंसर मिले. देखो, आप बॉइलिंग वाटर है ना, उसमें आप कैरेट रखो, उसमें आप अंडा रखो एंड उसमें आप वो कॉफी बीन्स रखो, कॉफी के बीन्स रखो, राइट? इट्स बॉइलिंग वाटर है, उसमें आपने कैरेट रखा है, अंडा रखा है एंड तीसरा है वो कॉफी के बीन्स रखे हैं. तो नाउ कैरेट क्या हो गया, मुसी मुसी हो जाएगा. कैरेट मतलब मुसी मुसी हो जाएगा, यू नो, आफ्टर सर्टेन टाइम्स. दैट्स फर्स्ट लेवल. सेकंड लेवल है कि तो कैसे लोगों को तकलीफ आती है, तो मतलब लोग माना यू नो एकदम डिप्रेस हो जाते हैं और माना यू नो वो हो जाते हैं कि ओ माय गॉड प्रॉब्लम इतना बड़ा है, क्या करेंगे, वो हो जाएंगे. सो पहली तरह के लोग है वो कैरेट के जैसे लोग है. दूसरी तरह के लोग है वो बिकम हार्ड एंड लाइक द एग, यू नो, एग कैसे हार्ड बन जाता है पानी में रह के उबलते हुए पानी में, वैसे दे बिकम हार्ड एंड सो लाइक यू नो बिटर बन जाते हैं. सो दूसरी तरह के लोग होते हैं ना, वो कुछ दुनिया में प्रॉब्लम आया, वो सब आया तो वो बिटर हो जाते हैं, यू नो, ओ माय गॉड वर्ल्ड इज बैड, दिस एंड दैट, व्हाट नॉट. अब तीसरे तरीके बीन्स वाले, यू नो, जो कॉफी के बीन्स होते हैं वो क्या होते हैं बॉइलिंग वाटर के साथ, वो अपना फ्रेग्रेंस है, कॉफी का स्मेल, बढ़िया सा स्मेल है, वो स्प्रेड करते हैं. वो माना यू नो वो अपना डिजोल्व पूरा हो जाते हैं, अपना बॉडी को पूरा डिजोल्व करते हैं और वो पानी को अपने जैसा बना देते हैं. तो तीसरे तरह का पर्सन ये लोग है जो सेलिब्रिटीज होते हैं, बड़े बड़े लोग होते हैं जिसकी ऑटोबायोग्राफी आती है, वो सब है. सो वो माना डजंट मैटर आउटसाइड, ऊपर वाला उनको अच्छा तकलीफ दे, अच्छी लाइफ दे, बुरी लाइफ दे, डजंट मैटर, यू नो, वो तो अपनी सुवास है. जैसे अगरबत्ती होती है वो अपनी सुवास फैलाता है, वैसे ही माना यू नो कॉफी बीन्स अपने वो सुवास फैलाते हैं. तो दूसरा मेरा सवाल है आपको और हमारे सुनने वालों को कि आप माना कैरेट जैसे हो, आप माना एग जैसे हो, कि आप माना कॉफी बीन्स जैसे हो. सो दो क्वेश्चन हमने पूछे हैं आपसे और हमारे देखने वालों को. पहला था वो वाटर बॉटल वाला, दूसरा था कि आप कैरेट हो, एग्स हो कि कॉफी बीन्स हो. हाँ जी बोलिए जी, कुछ पूछ रहे थे आप. प्रवीण, मैं ये पूछ रहा था, मुझे कमेंट्स और नहीं, कमेंट्स में आप देखेंगे क्या रिस्पांस आ रहा है तो हम उसको भी जरा एड्रेस करते रहें, क्योंकि जितने ज्यादा लोग इस अपने व्यूज शेयर करेंगे तो हम मेरे ख्याल में ज्यादा उस पर बहस कर सकते हैं, क्योंकि आज का टॉपिक भी लाइक यही था कि म्यूचुअल डिस्कशन हो. तो अगर आप कमेंट्स करें तो नेल्सन मंडेला ने किसी को पूछा कि ओ माय गॉड आप 26 साल जेल में रहे, तो उसका रिस्पांस था I didn't see the walls. मेरे को जेल की दीवारें दिखाई नहीं देती है, मैं क्या करूं? बराबर है ना? I didn't see the walls. Right? तो ये बात है. जैसे वो जेल से बाहर निकले तो उनका पहला सेंटेंस था कि जिसने आपको 26 साल तक जेल में रखा वो साउथ अफ्रीका का कोई बड़ा शॉट था, यू नो, पॉलिटिशियन था, तो उसके बारे में उनका क्या कहना है? तो उनका पहला सेंटेंस था उसके बारे में, he is a gentleman or aisa kuch tha, I don't know exactly word by word, but he is a decent man. Wo hai unke word the, he is a decent man, samjhe? To ye hai. To main to kehta hu jaise Mandela ne kaha ki I didn't see the walls, mera explanation hai ki I didn't see the negativity, mere ko negativity dikhai nahi de rahi hai, that's my explanation. I don't see intolerance, not in India, not in Pakistan, not in the world. I don't see the intolerance. देखो, recently हमारा दिवाली का त्योहार हुआ, recently इतने सारे मैंने दोस्त थे माना, especially पाकिस्तान से इतने सारे मुस्लिम you know भाइयों ने, बहनों ने इतने सारे माना वो बेस्ट विशेष दिवाली के दे के बात ही मत पूछो. इतनी बेस्ट विशेष तो मेरे को हिंदू भाइयों की नहीं मिली है, उतनी बेस्ट विशेष पाकिस्तान से मुस्लिम भाइयों बहनों की मिली. देखो यार, ये कितना बड़ा टॉलरेंस है यार, कि जो बंदा इंडिया, मैं इंडिया में पैदा हुआ हूँ, आधी जिंदगी मैं इंडिया में जिया हूँ और मेरे दोस्त यस कॉन्फ्लिक्ट नो जो होंगे वो और नहीं है वो सब डिफरेंट स्टोरी है, बॉडी कॉन्फ्लिक्ट, मगर कितना टॉलरेंस है यार, कितना टॉलरेंस है. आई सी टॉलरेंस, आई डिडंट सी द नेगेटिविटी, समझे ना? सो हाँ, व्हाट यू फोकस इट एक्सपांड.
सो आप टॉलरेंस पे फोकस करोगे तो आपको टॉलरेंस दिखाई देगी, आप इंटॉलरेंस पे फोकस करोगे तो आपको इंटॉलरेंस दिखाई देगी, आपको आपको पूरा बॉटल एम्प्टी लगता है तो आपको ऐसा लगेगा, आपको ये बॉटल ओनली 5% फुल लग रहा है तो आपको ऐसा लगेगा, आपको ये बॉटल 95% विथ फुल विथ एयर एंड 5% फुल विथ वाटर, सो टोटली 100% फुल दिखता है तो आपकी दुनिया ऐसी रहेगी, आपकी सृष्टि ऐसी रहेगी। और आपको चौथा वाला है कि वाटर इज रिफिलेबल, यू नो जितना आप पॉजिटिविटी बढ़ना चाहते हो बढ़ सकते हो, जितना बढ़ना चाहते हो बढ़ सकते हो, तो ये चार तरह के लेवल है। सो ये बात है, आपको चॉइस है, ऑप्शन है, आपको कैरेट की तरह जीना है कि एक की तरह जीना है कि आपको ये कॉफी बीन्स की तरह जीना है, या गो अहेड, आप कुछ पूछ रहे थे हम जी। प्रवीण, ये अच्छा है कि हम लाइक अपनी सोच को पॉजिटिव वे में लेकर चलें, और जैसे आप बात कर रहे हैं कि आप जो जो आप ऑब्जर्व करना चाहते हैं आप वैसे ही उसी एंगल से देखो, लाइक अगर आप देखते हो कि टॉलरेंस है तो आपको टॉलरेंस ही नजर आएगी, अगर आप इंटॉलरेंस देखते हो तो इंटॉलरेंस ही नजर आएगी। लेकिन मेरे ख्याल में ये भी जरूरी है कि जो एड्रेसेबल टॉपिक्स हैं और एड्रेसेबल इश्यूज हैं उनको अंडर द कारपेट ना छोड़ दिया जाए, लाइक इंटॉलरेंस अगर है तो उसको एड्रेस करना बहुत जरूरी है, और अगर इंटॉलरेंस ये अच्छी बात है कि हम टॉलरेंस को देखें, हम पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को देखते हैं और उसके साथ चलते हैं, लेकिन अगर अगर हम नेगेटिव एस्पेक्ट्स को नहीं देखेंगे तो मेरे ख्याल में ये इशू बढ़ता ही जाएगा, और ये बहुत जरूरी है ये भी ऑब्जर्व करना कि इंटॉलरेंस क्यों हो रही है और इसका इसकी रेडिकेशन किस तरह पॉसिबल है, क्योंकि अगर आप देखें तो इंटॉलरेंस पर ही कई सुसाइड इश्यूज भी होते हैं कि कुछ लोग सुसाइड भी कर जाते हैं और इंटॉलरेंस पर ही दूसरे इश्यूज खड़े होते हैं, लाइक आपके ये सारे का सारा आवा ही मेरे ख्याल में मेरे आपके और अपर लेवल के लोगों के साथ मिलकर सारे का सारा आवा ही बिगड़ा हुआ है कि हम खुद भी नहीं टॉलरेट करते, हम किसी और की जो जिनकी हम बात करते हैं वो भी टॉलरेट नहीं कर रहे, तो ये सोच को थोड़ा सा हमें अपनी और दूसरों की चेंज करने की जरूरत है कि जैसे अगर मैं बात करूँ तो हम इसे उर्दू में एक वर्ड इसके लिए यूज करते हैं सबर, पेशेंस, और अगर हम मैं अपने रिलीजन के लिहाज से बात करूं तो कुरान में भी है इनल्लाह मासाबिरीन, कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, और आपके रिलीजन में हर रिलीजन ने मेरे ख्याल में पेशेंस को सबसे ज़्यादा फोकस दिया होगा, हर रिलीजन ने मेरे ख्याल में फोकस दिया होगा, लेकिन मुझे इस्लाम का पता है, मैंने इस्लाम का बता दिया, अगर आपको अपने का पता तो आप ज़रूर अगर ऑडियंस को बताना चाहें तो बताएं। और दूसरा ये कि हर रिलीजन ने फोकस तो दिया, अगर हम बात करें पीस की तो पीस भी मेरे ख्याल में पेशेंस के एक पैरामीटर है ही सही, कि पीस का पैरामीटर एक पेशेंस जरूर है कि आप में पेशेंस है तो आप पीस के पीस की तरफ जा सकते हैं, आप पीस की बात कर सकते हैं, आप पीस पर रह सकते हैं, आपका मेंटल पीस और आपका आपकी सोच पेशेंस को ज़्यादा मतलब कि उसकी ज़रूरत है, तो अगर आप उसके एक स्टेप आगे जाएँ, अगर आप जिससे जैसे कहते हैं कि वी लव ईच अदर एंड वी लव someone, whatever you take, तो उसमें भी मेरे ख्याल में पेशेंस ही सबसे बड़ा सबसे बड़ी ज़रूरत है, उसमें भी आपकी टॉलरेंस ही सबसे बड़ी वो चीज़ है, हमारे घर वाले हमें क्यों बर्दाश्त कर जाते हैं, मेरे ख्याल में इसीलिए कि उन्हें पता है कि देयर इज नो अदर पॉसिबिलिटी एंड वो हमें शायद मोहब्बत करते हैं, शायद हमारे साथ लव करते हैं, या शायद हमें उनको ज़रूरत है कि हमें उन्होंने बर्दाश्त करना है, हम काफ़ी कुछ अगेंस्ट करते हैं पेरेंट की विल्स के, और काफ़ी कुछ अगेंस्ट करते हैं अपनी फैमिली की विल्स के और अपने सिबलिंग्स की विल के, लेकिन वो लोग हमें टॉलरेट कर जाते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि टॉलरेट करना है और ये ज़रूरी है, तो और एक जो मोहब्बत भी है कि वो करते हैं, तो मेरे ख्याल में हर चीज़ में, हर जगह, हर प्लेटफॉर्म, हर सिचुएशन में हमें टॉलरेट करना बहुत ज़रूरी है, हमें इस चीज़ को भी फोकस करना ज़रूरी है कि इंटॉलरेंस है, और उसे आंखें बंद करके उसे ये समझना कि नहीं मैंने सिर्फ टॉलरेंस पर फोकस कर रहा है, इंटॉलरेंस को मैंने छोड़ देना है क्योंकि मैं अपनी जो लाइफ है उसको बेहतर तरीके से गुजार सकता हूँ अगर मैं टॉलरेंस पर सिर्फ फोकस करूँ कि हाँ टॉलरेंस है, शायद मैं उससे तो अपनी लाइफ तो बेहतर तरीके से गुजार सकता हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में जो लोग इन टॉलरेंस का शिकार है उनको, जो विक्टिम है, उन पर हम फोकस नहीं करते, आप सोसाइटी के केसेस देख लें, मेरे ख्याल में इन टॉलरेंस उसमें एक बड़ा इशू रहा होगा,
और अगर आप दूसरे देख लें कि जो डिस्प्यूट्स होते हैं उसमें भी इंटॉलरेंस शायद प्रॉब्लम रही होगी, पार्लियामेंट में जो इश्यूज होते हैं वो भी मेरे ख्याल में अगर आप देखें तो इंटॉलरेंस पर बड़ा लोग बड़ा कुछ बोल जाते होते हैं, तो ये मेरे ख्याल में एड्रेसेबल इशू है, तो इसीलिए मैंने आपको ये कहा था कि टॉपिक यही चूज करते हैं, इंटॉलरेंस पर बात करते हैं। तो आप कुछ कहना चाह रहे हैं? इंडिया में भी एक्चुअली यू नो वो आमिर खान की वाइफ से शुरू हुआ था, और आमिर खान ने की मेरी वाइफ ने एक दफा ऐसा कहा कि भाई नो हम दूसरे देश में चले जाते हैं बिकॉज इंटॉलरेंस बढ़ रही है, जस्ट बिकॉज ऑफ वन सेंटेंस। ह्यूज इतना बड़ा टॉपिक हो गया था कि माना आई नो आवर्स एंड आवर्स एंड आवर्स एंड डेज एंड डेज एंड डेज इंडिया के मीडिया में, आई नो टीवी मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो, और एनी काइंड ऑफ मीडिया, सोशल मीडिया हो, इतना मैंने ऑक्यूपाई किया वो स्पेस ने कि बात ही मत पूछो, बात ही मत पूछो, यू नो राइट, बात ही मत पूछो। सो इट्स यू नो क्या बोलते हैं कि अमेजिंग टॉपिक है, अमेजिंग टॉपिक है, यू नो इट्स वी शुड टॉक अबाउट इट एब्सोल्युटली, वी शुडंट पुट इट अंडर द रग, यू नो, एंड ओपन माइंडेड से वो करना चाहिए। दैट्स व्हाई आई लव टू हियर फ्रॉम यू, यू नो, एंड यू आर हियरिंग फ्रॉम मी एब्सोल्युटली। एंड देखो यार, everybody has the opinion, सबको अपना opinion है, and everybody wants the validation. Opinion क्यों देते हैं आप, उसके detail में जाओ ना कि भाई मैं मेरा opinion क्यों देना चाहता हूँ, because I need deep down validation चाहिए कि भाई you know I hear you, आप जो कह तो बस उनको valid करो, उनको validate करो उसके। अब देखो यार, मतभेद और मतभेद, मतभेद होने चाहिए, मतभेद नहीं होने चाहिए, नो मतभेद होने एब्सोल्युटली, बिकॉज यू नो द वे यू लिव लाइफ, आई डिडंट लिव योर लाइफ, आई लिव्ड माय लाइफ, सो एब्सोल्युटली देयर इज अ यूनिवर्स, यूनिवर्स एक देखो, एक आपका यूनिवर्स है, एक आपका यूनिवर्स है, अली राजा का यूनिवर्स है, नो एक मेरा यूनिवर्स है, द वे आई सी द वर्ल्ड इज वो मेरा यूनिवर्स है, और ऑन टॉप ऑफ दैट इट्स अ कॉमन, एक ह्यूज यूनिवर्स है वो, यू नो आपके पहले भी था, आपके जाने के बाद भी रहेगा, और यू आर द यूनिवर्स, सो एक ये बात है। तो आपकी दुनिया अकॉर्डिंग टू दैट आपने बना दिया है, मैंने जो लाइफ जिया हूँ, जो सुना हूँ, जो पढ़ा हूँ, अकॉर्डिंग टू दैट मैंने मेरी दुनिया बना दी है, और वो मेरा यूनिवर्स मैंने बना दिया है, समझे मेरी बात। सो अकॉर्डिंग टू इन माई माइंड, इन माई मेरे जहन में अभी रात है, आपके जहन में आपको दिन लगता है, सो नाउ यू हैव लाइक यू नो your points to prove that, you know, abhi din hai, mere paas mere points hai ki wo abhi night hai, aur 6 aur 9 wo hote na english mein 6 aur 9, ab main yahan se 9 likhu aapko 6 lagta hai, ab now both are right on their perspective, so isliye chess mein kaha jata hai ki acha chess ka banda kaun hota hai, ki wo chess ka banda samne wale ki aur bhi dekhe और वहां भी यू नो डेड पॉइंट ऑफ व्यू वहां भी जाए और वहां से भी देखे कि कैसी बाजी लग रही है, राइट, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू देखे, इसके बाद वो अपनी चाल चले, तो ये बात है। सो वैलिड करे कि यस मेरे को 6 लगता है, आप 9 कहते हैं, तो माना आप भी सच हो सकते हो, लेट मी सी योर पॉइंट ऑफ व्यू, लेट मी सी योर पर्सपेक्टिव, लेट मी कीप कन्वर्सेशन गोइंग ऑन एंड देन वी गो फ्रॉम देयर। मैं मेरा मनवाना नहीं चाहता कि आप मेरा ही मानो, मैं आप भी ऐसा मत करो कि मैं मेरा ही मनवाना चाहता हूँ, मगर लेट्स कम टू समवेयर इन बिटवीन और समवेयर, यू नो लाइक इन वन ग्राउंड, एट वन ग्राउंड, राइट। सो ये बात है, सो अपना दिल बड़ा रखना पड़ेगा, एंड सोशल मीडिया का जमाना है, यू नो यू सी टन्स ऑफ इंफॉर्मेशन, यू नो ऑल ओवर अराउंड यू, ऑल ओवर अराउंड यू, सो पेशेंस भी लोगों के पास कम होता जा रहता है, ऐसा लोगों को लगता है, बिकॉज अटेंशन पावर भी कम होता जाता है, ऐसा लोगों को रहता लगता है, ये सब है। सो बिकॉज ऑफ दैट यू हैव वन लाइफ, व्हाई डोंट यू फोकस, यू नो, एंड देखो यार, जब जब आप ऊपर जाओगे, जब जब सक्सेसफुल, वन ऑफ द क्राइटेरिया ऑफ बीइंग सक्सेसफुल इज लाइक यू नो आपके एनिमीज कितने हैं, वो यू नो वो सक्सेस का क्राइटेरिया है। आप जितने देखो, गांधी जी को भी वो गोली से मारने वाला था, यू नो मंडेला को भी, जैसे वो बहुत सारे बड़े बड़े सेलिब्रिटीज देखो, यू नो उनको भी मना, यू नो उनको भी एनिमीज थे, अरे यार यू नो हमारे मैसेंजर देखो यार, यू नो मोहम्मद साहब, यू नो मे बी पीस अपॉन हिम, यार कितने लोग मना उनको गालियां बोलते थे, ये करते थे, वो करते थे, पत्थर मारते थे, ये करते थे,
मगर मैंने नहीं सुना कि इस्लाम में लिखा है कि इंटॉलरेंस है. मैंने नहीं सुना कि मोहम्मद साहब ने बोला कि भाई यू नो मैं इंटॉलरेंस के जमाने में जी रहा हूँ. सेम थिंग विद जीसस. जीसस भी जाते जाते क्या बोल रहे थे, यू नो कि भाई भगवान उनको माना यू नो बुद्धि दे कि यार तो वो समझे कि वो क्या कर रहे हैं. जीसस ने नहीं बोला कि इंटॉलरेंस वर्ड है. आई नेवर हियर फ्रॉम जीसस. आई नेवर हियर फ्रॉम मोहम्मद पैगंबर मे बी अपॉन हिम और एनी अदर messengers from the you know Hinduism or other religions. I never seen Buddha saying like you know world is intolerance or ye hai kiya hai. Logo Buddha ko bhi bahut sara pain logo ne diya hai. Magar I never heard a single word from Buddha ke you know world is like that or people are you know abusing him or like that, right? So jariya badle apna wo dekhne ka wo nazariya hai na wo enak badle apne enak badle aur dekhe duniya kitni beautiful hai yaar. You know dekho yaar कितना लाइक 8 प्लस बिलियन लोग इस दुनिया में है माना यू नो लाइक ऑल ओवर द वर्ल्ड दिस वन पॉइंट लाइक यू नो यू आर फ्रंट ऑफ मी आई एम फ्रंट ऑफ यू इवन दो लाइक फिजिकली हम लाइक हजारों किलोमीटर अपार्ट है मगर लाइक दिस वन पॉइंट वन टच राइट नाउ यू नो इट्स लाइक फ्रंट ऑफ यू एंड आई एम फ्रंट ऑफ मी यू नो एंड पीपल आर वॉचिंग यू नो 600,000 प्लस पीपल के पेज पे आप लाइव है हम लाइव है थैंक्स टू रेहान अल्लाह वाला भाई की जिन्होंने हमें इजाजत दी कि भाई नो हम आए शेयर करें राइट एंड थैंक गुडनेस यू नो ये एरा है दिस इज द बेस्ट ऑफ द बेस्ट एरा एक्चुअली यू नो यू डोंट हैव टू बी फिजिकली एवरीवेयर बाय स्टेइंग वन प्लेस यू कैन इंपैक्ट द वर्ल्ड दैट्स द अमेजिंग एरा यू आर हैविंग राइट नाउ बट अगेन व्हाट आर यू फोकसिंग दैट व्हाट मेक्स यू नो गिविंग यू मोर एनर्जी और यू नो टेकिंग एनर्जी फ्रॉम यू सो दैट्स आपका क्या ख्याल है जो जब अभी हम मैंने शेयर किया इसके बारे में हाँ लाइक ये आप सही कह रहे हैं कि हमें अपनी थोड़ी सी थिंकिंग को भी बदलने की जरूरत है हमें ज्यादा फोकस अपनी लाइक नेगेटिविटी तभी खत्म होगी जब हम पॉजिटिव एस्पेक्ट्स की तरफ देखना शुरू करेंगे तरफ जाएंगे और हाँ ये है भी सही वो एक बुक है उसमें मैंने पढ़ा था सो अ थॉट रीप एन एक्शन तो वही सीन है कि हम अगर अपनी सोच को ही पॉजिटिव कर ले तो मेरे ख्याल में हम बहुत सी नेगेटिव चीजों से वो कर जाएंगे अपने उस सर्कल से निकल जाएंगे लेकिन हाँ बहुत जरूरी है कि हम पॉजिटिव चीजों को फोकस करते हुए अपनी सोच को मजबूत रखें लेकिन इसके लिए ये भी जरूरी है कि हम दूसरों को भी वही पॉजिटिव सोच की तरफ लेकर आए ठीक है मतलब कि अगर हम अपने लिए तो हम बिल्कुल सही है कि हम टॉलरेंस अपना लेवल बढ़ा लेंगे जब हम पॉजिटिव चीजों को देख सकेंगे और वो भी इंटॉलरेंस को हम खत्म ही कर रहे हैं वो भी इंटॉलरेंस को रेडिकेट ही कर रहे हैं अपने अंदर से लेकिन दूसरों के अंदर से भी इंटॉलरेंस दूसरों में भी टॉलरेंस पैदा करना ये भी जरूरी है इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि इंटॉलरेंस है और उसको रेडिकेट करने के लिए हमें दूसरों की सोच को भी पॉजिटिव तरीके से डेवलप करना जरूरी है कि उनकी सोच को भी थोड़ा सा फोकस करना जरूरी है और इसीलिए इस इशू को फोकस करना जरूरी है कि लोगों की सोच बदले और वो आपने बड़ा अच्छा शेयर किया कि लाइक हम एक टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हैं तो हमें टेक्नोलॉजी को यूज करना चाहिए और लाइक आपको दूसरों को अब मेरे ख्याल में वो दौर बहुत दूर के रह गए कि जब हम लोगों को फिजिकल मीटअप से ही समझा सकते थे अब तो टेक्नोलॉजी इतनी वो प्रोग्रेस कर गई है कि मेरे ख्याल में अगर 500-600 लोगों के सामने जाकर आप एक बात उन्हें समझाएं वही बात आप घर बैठे भी अगर सोशल मीडिया का यूज करते हो जैसे रेहान अल्लाह वाला भाई ने बड़ा जबरदस्त एक हमें प्लेटफॉर्म भी दिया और हमें मतलब कि मेरे ख्याल में मोटिवेट भी बड़ा कर रहे हैं वो लोगों को कि ये सोशल मीडिया जो है इसे किस पर्पज के लिए यूज करना चाहिए और मैं बड़ा कायल हूँ उनकी बातों का भी इस लिहाज से कि वो सोशल मीडिया के पॉजिटिव एस्पेक्ट्स की तरफ हमें फोकस करवा रहे हैं कि पॉजिटिव तरीके से किस तरह यूज करना है सिवाय पिक्चर्स और अपनी फनी पोस्ट के अलावा भी इसके बहुत से फायदे हैं तो मैं हमेशा से इसको फोकस करता रहूं और दूसरों को भी करवाने की कोशिश करता हूं तो ये एक अच्छा है अच्छा मैं कुछ चीजें इसमें ऐड करना चाहूंगा क्योंकि मैं नहीं समझता कि लोग इसे कुछ दूसरे वे में ले जाएं मैं नहीं चाहता वो ये है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच भी एक चीज है कि जिसे हम कहते हैं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है तो वो उसका हक है वो जिस तरह भी बोल ले लिबरल जिसे हम कहते हैं कि लिबरल इसे फ्रीडम ऑफ स्पीच का नाम देकर बहुत कुछ बोल देते होते हैं क्योंकि उन्हें हक है और फ्रीडम ऑफ स्पीच अगर उन्हें है लिबरल्स को तो बाकी जो लिबरल्स नहीं है जिनको जो उनके अगेंस्ट जाते हैं उनको टॉलरेट करना चाहिए मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा
मैं सिर्फ ऐसा तभी कह रहा हूँ कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का अगर इस्तेमाल बेहतर तरीके से हो, कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का ये मतलब नहीं है मैं आपके रिलीजन को किसी भी तरह से हिट कर दूँ, मैं आपके कल्चर को किसी भी तरह से हिट कर दूँ, मैं आपके जो मोस्ट रिस्पेक्टिव जो पर्सन होते हैं उनको भी किसी भी तरह से बोल दूँ, ऐसा नहीं है। लाइक ज़रूर बोलें, लेकिन एक दूसरे के रिलीजन्स को हिट मत करें, एक दूसरे के कल्चर्स को भी हिट मत करें। कुछ चीज़ें टॉलरेंस लेवल के बहुत बाहर की होती हैं, कुछ चीज़ें टॉलरेट करनी भी नहीं चाहिए। लाइक अगर हर चीज़ ही टॉलरेट कर ली जाए, हर चीज़ ही एब्जॉर्ब कर ली जाए, तो फिर तो कोई कुछ भी कहता रहेगा। तो बात यह है कि टॉलरेंस लेवल उतनी हद तक ज़रूर बढ़ जाना चाहिए जब तक के उसकी ज़रूरत है। लाइक हर बात पर रिएक्शन देना नहीं बनता, लेकिन किसी ऐसी बात पर जो कि बिल्कुल ही गलत है, जो फ्रीडम ऑफ स्पीच का लोग गलत इस्तेमाल करते हैं, कोई भी कुछ भी आकर बोल देता है, तो उस पर मेरे ख्याल में अपना राइट जो है वो यूज़ करना बनता है। कि टॉलरेंस के लेवल के अगर कुछ बाहर से बाहर जा रही है कोई चीज़, तो उस पर आपको मेरे ख्याल में रिएक्शन देना बनता है। तो फ्रीडम ऑफ स्पीच दोनों ही लिहाज से देखना चाहिए, कि टॉलरेंस लेवल एक तो जो फ्रीडम ऑफ स्पीच से ज़्यादा कुछ लोग यूज़ कर जाते हैं, रिलीजन को हिट कर जाते हैं, उनको भी देखना चाहिए, और वो लोग उस इस एस्पेक्ट को भी देखना चाहिए कि जो लोग वैसे ही बर्दाश्त नहीं कर पाते। यहाँ हमें ज़रूरत है कि हम जो जीरो से नीचे है ना, उनको हमें जीरो से ऊपर लाने की कोशिश है, लेकिन जो 100 से भी अबव है मेरे ख्याल में उनको नीचे लाने की ज़रूरत है। कि लाइक मैं अगेन यही इन शॉर्ट यही एक लाइन कहूँगा कि फ्रीडम ऑफ स्पीच का इस्तेमाल करते हुए किसी के टॉलरेंस लेवल के बाहर तक की बात मत की जाए, किसी को उकसाया मत जाए कि आप हमें लाइक रिएक्शन दें। ठीक है, तो अपने एक लिमिट में रहकर ज़रूर फ्रीडम ऑफ स्पीच इस्तेमाल करें, लेकिन इतना मत इस्तेमाल करें कि आप फिर भी टॉलरेंस लेवल के आप ये समझें कि सामने वाला टॉलरेट करें, कभी कभार नहीं पॉसिबल होता था। तो उससे पहले तो पॉसिबल होता है, तो उससे पहले हमें करना चाहिए जो कि जीरो से भी नीचे है वो हमें 100 तक या जितना भी उसे बढ़ाना ज़रूर चाहिए। तो दरअसल आप कुछ कहना चाहेंगे? हाँ सही बात है, आपने अच्छा ज्वाइन किया कि फ्रीडम ऑफ स्पीच, यू नो जब फ्रीडम आती है और राइट्स आते हैं कि मेरा राइट्स है यू नो स्पीच देने का, मेरे मेरा बोलने का, मेरे को एक्सप्रेस करने का, तो एनी राइट्स आता है रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आता है। तो व्हेन यू यूज योर राइट्स, एनी राइट्स, इवन लाइक फ्रीडम ऑफ स्पीच, देन मेक श्योर आप ऐसा बोले कि बिकॉज ऑफ योर स्पीच यू आर नॉट हर्टिंग एनीबॉडी फिजिकली, इमोशनली और यू नो मेंटली, यू नो बिकॉज वो बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Yes, freedom of speech, right? That doesn't mean like, you know, you just keep, you know, speaking and the way you speak, you are hurting people physically, emotionally, mentally. No, no, no. That's not, you're using the freedom of speech rightly, you know? Yeah. और कहा और हाँ, ये हर्ट करने वाली आप बात की, तो यार मैं भी ये समझता हूँ कि नफरतें पहले ही बहुत हैं, हमें मोहब्बतें बांटने की ज़रूरत है। तो ये सोसाइटी मेरे ख्याल में मोहब्बतें चाहती है, ना कि मजीद नफरतें। तो नफरतें मत फैलाई जाएं। और ये भी लाइक थोड़ा सा है कि मेरे ख्याल में हर ह्यूमन बीइंग दूसरे ह्यूमन बीइंग के लिए दिल में मोहब्बत लेकर ही पैदा हुए। नफरत तब तक नहीं करनी चाहिए जब तक कोई कोई रीज़न ना हो। बगैर रीज़न के नफरत नहीं करनी चाहिए, या किसी से किसी की पर्सनैलिटी देख के, या किसी के किसी की एक बात देख के, या किसी का कोई, हर किसी में पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें दोनों ही होती हैं, लेकिन हमें तब तक नफरत नहीं करनी चाहिए जब तक कि कोई सॉलिड रीज़न ना हो। तो मोहब्बतें बांटे, मोहब्बत बांटने की ज़रूरत है। और मेरे ख्याल में आज वैसे जॉन एलिया की बरसी भी, आप जॉन एलिया को सुनते हैं? कभी पढ़ा है? सुनने तो किसका रहे, जॉन एलिया? I'm sorry I didn't hear about him, but I definitely would love to know more about him. So message me about this gentleman. जॉन एलिया एक पोइट रहे हैं, तो उनका आज क्योंकि उनकी बरसी भी है, तो उनका भी मेरे ख्याल में उन्होंने भी बहुत कुछ टॉलरेट किया है और बहुत कुछ उन्होंने ज़िंदगी में बर्दाश्त किया, तो मेरे ख्याल में उनका जिक्र करना बनता था क्योंकि उन्होंने एक शेर लिखा था, जो गुजारी ना जा सके हमने वो ज़िंदगी गुजार दी। तो और 8 नवंबर 2002 को वो उनकी वफात हुई थी, तो आज उन्हें 15 साल हो गए, मेरे ख्याल में उनकी 15वीं बरसी है। तो जॉन का मेरे बड़े फेवरेट पोइट हैं, उन्हें पढ़ता रहता हूँ। जॉन को पढ़ने की आदत है, जॉन पर कुछ ज़्यादा मुझे वो नहीं है, कमांड नहीं है, ना ही जॉन पर मुझे कुछ ज़्यादा बात करने का मेरा एक्सपीरियंस है। वही है कि हाँ, जॉन को पढ़ने की बहुत ट्राई करता हूँ।
क्या बात है, टॉकिंग अबाउट पोएट, वो इकबाल का भी वो बर्थडे आ रहा है, नो पोएट इकबाल इकबाल, शायर इकबाल का. और पाकिस्तान में एक बढ़िया इवेंट हो रहा है एक्चुअली, यू कैन फाइंड आउट थ्रू अमेजिंग पीपल ऑफ वर्ल्ड थ्रू दैट फेसबुक पेज, यू कैन फाइंड आउट अबाउट दैट इवेंट. इट्स अ फ्री इवेंट हैपनिंग दिस सैटरडे 2:30 एंड 4 PM. About that, celebrating Iqbal Day, Iqbal Day actually, and कौन से yes, सिटी में? that's a great question. For more information, just go to Amazing People of World or find out more information from Sahajeb ऑलराइट, Iqbal, right? Or message inbox me. I will give you more information about the event. It's totally free, but yeah, you have to like register for it. So yes, so let's celebrate the birth of Iqbal. And उन्होंने कहा है ना, खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा तेरे से पूछे बेटा तेरे दर्जा क्या है, something like that. सही बात है ना? लाइक कन्वे अपने वर्ड सही करने नहीं के, लेकिन थीम कुछ ऐसी थी, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है. क्या तो बात है, आपकी क्या तरफ बात है, क्या बात इकबाल है. इकबाल से, ओके, हाँ और उसी नोट के इकबाल साथ, हाँ जी, उसी नोट के साथ मेरे को एक, गिव यू स्मॉल एग्जांपल अबाउट, आर यू थर्मोमीटर और द थर्मोस्टेट, थर्मोमीटर और थर्मोस्टेट. अच्छा, मैं एग्जांपल आपका देता क्वेश्चन हूँ, मुझे, देखो. लेकिन हाँ आप काइंडली रिपीट करेंगे, आप क्या पूछना चाह जी, रहे थे? आप थर्मोमीटर हो या आप थर्मोस्टेट हो, थर्मोमीटर क्या करता है? आप हाँ बॉइलिंग मैं बताता हूँ, बॉइलिंग लाइक वाटर. मैं थर्मोस्टेट हूँ, आई थिंक अच्छा, मैं वेरी वेरी, लोगों लव की इट, चीजें अच्छा बोल वेरी, रहा हूँ, क्या मैं तो बात अपने है. आप को नहीं हाँ, बोलता. तो आप तो समझ गए, आप समझ गए थर्मोस्टेट क्या है, थर्मोस्टेट क्या है. तो थर्मोमीटर हाँ ये है मैं कि उबलते पानी में रखोगे तो 100 पे ले जाएगा, ठंड में गर्म हो रखोगे तो जाएगा. जो जो माइनस है वहां पे ले जाएगा, तो थर्मोमीटर ये करेगा. गर्मी है तो गर्म हो जाएगा, ठंडी है तो ठंडा हो जाएगा. जैसे कई लोग होते हैं ना कि कोई कोई लोग गर्मी इंटॉल माने, कोई कई लोग माना ऐसे लेट्स से आता है कि भाई सुख के साथ सुखी हो जाते, दुख के साथ दुखी हो जाते, इजिली माना इंटॉलरेंट हो जाते, कई लोग ऐसे होते हैं, तो वो लोग थर्मोमीटर जैसे होते हैं. थर्मोस्टेट क्या करता है? थर्मोस्टेट वो स्पेशली रखा होता है, डेवलपिंग कंट्रीज में रखा होता है कि भाई घर का टेम्परेचर है, माना बाहर बाहर गर्मी है, लेट्स से बाहर 50 डिग्रीज है, और घर में माना वो सेट किया होता है 20 डिग्री का, तो डजंट मैटर, अपने वो विंडो विंडो ओपन रखे फिर भी माना अपना वो टेम्परेचर 20 पे ले लाएगा. और बाहर वाइस वर्सा, बाहर ठंडी है लेट्स से, बाहर माना -20 है, तो भी आपने वो 20 पे सेट किया होगा तो अपना घर का टेम्परेचर वो 20 डिग्री प्लस में लाएगा, तो आपको कंफर्टेबल करेगा. सो डजंट मैटर आउटसाइड दुनिया उनको माना ट्रबल दे कि दुनिया कुछ भी दे, अप्स दे डाउन्स दे, डजंट मैटर, दे लाइक दे हैव लाइक क्या बोलते हैं उनको, अपना वो सेट पॉइंट होता है, डजंट मैटर यार, वो उनका उस गीता इंश्योरेंस में हमारी होली बुक में स्थित प्रज्ञा कहा गया है कि वो बंदा होता है ना कि डजंट मैटर, सुख से वो माना इतना माना वो भी न हो जाए और दुख से माना इतना दुखी भी न हो जाए, वो आदमी को स्थित प्रज्ञा कहा जाता है, जिसकी बुद्धि स्थित है माना कि भाई सो उसको ऐसा है. तो मतलब मैंने तीन कि एग्जाम्पल दिए ड्यूरिंग दिस, एक वो थर्मोस्टेट और थर्मोमीटर वाला दिया मैंने, दूसरा एग्जाम्पल दिया वो आर यू कैरेट, आर यू एग और आर यू द कॉफी बीन्स, और तीसरा एग्जाम्पल वो पटेल वाला, मैंने चार उसमें ऑप्शन दिए थे. तो और आपने भी बहुत अच्छी अच्छी बातें शेयर की, सो देखते हैं और सीखते हैं आपसे, हमसे, और आप भी हमारे देखने वाले भी बहुत सारे आई अच्छे वुड अच्छे लाइक टू कॉमेंट लिखते ऐड हैं. समथिंग. अच्छा परवीन, मैं कुछ ऐड करना चाहूंगा, वो ये कि जैसे आपने बात की थर्मोमीटर की और थर्मोस्टेट की, तो इस पे मैं एक लाइक अगर किसी को कुछ इस पे ज्यादा वो नहीं समझ आए, तो मैं इन शॉर्ट सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि आपका रिमोट आपके अपने हाथ में हो, किसी दूसरे के हाथ में नहीं. ठीक है, तो आपका रिमोट आपका, ने जो आपको कोई कुछ भी कहता है, आपने अपने लिहाज से रिस्पॉन्स देना है, ना कि उसके एक्शन के लिहाज से रिएक्शन देना है. जरूरी नहीं होता कि हर बात एक्शन के लिहाज से रिएक्शन दिया जाए. आपका रिएक्शन जो है वो अपनी आपकी पर्सनैलिटी को वो करेगा, डिस्क्राइब करेगा. तो आप रिएक्शन
आप अपना ही मिरर बने कि आपके मिरर से आप ही नजर आए, ये ना हो कि सामने वाले के लिए मिरर बन जाए कि जो वो बोले उसी को रिफ्लेक्ट बैक कर दे, ठीक है? तो ये भी एक बड़ा बात है या आपने मिरर का भी बढ़िया एग्जांपल दिया। अब लास्ट बट नॉट लीस्ट में एग्जांपल देता हूँ, ई प्लस आर इक्वल टू ओ, जैक कैनफील्ड है, जो मेरे बुक लॉन्च पे आए थे, जिन्होंने आई डोंट नो 170 प्लस बुक्स लिखी है, 170 प्लस बुक्स लिखी है। आई नो उनकी बुक्स है चिकन सूप की सीरीज, वो तो लाइक 500 मिलियन बुक्स इन 50 लैंग्वेजेस इन 50 प्लस कंट्रीज सो आर सेलिंग, यू नो राइट। तो उन्होंने वो एक फॉर्मूला दिया है, ई प्लस आर इक्वल टू ओ, ई मीन्स इवेंट, आपकी लाइफ है तो आपके लाइफ में इवेंट आएगी। इसके बाद आर आइदर आर यू रिएक्टिंग और रिस्पॉन्डिंग। रिएक्ट जैसे वो थर्मोमीटर करता है, वो रिएक्ट करता है, थर्मोस्टेट होता है, वो रिस्पॉन्ड करता है। तो आइदर यू रिएक्ट और रिस्पॉन्ड, ई प्लस आर इज इक्वल टू, अकॉर्डिंग टू दैट आपको आउटकम मिलेगा। कोई आपको लेट्स से इंटॉलरेंस करने वाला आया, और कोई ऐसी सिचुएशन आई कि आपको इंटॉलरेंस बनाए, वो इवेंट आई, इसके बाद आप थर्मोमीटर की तरह मन रिएक्ट करते हो, थर्मोस्टेट की तरह रिस्पॉन्ड करते हो, अकॉर्डिंग टू दैट आपको आउटकम आएगा, एंड अकॉर्डिंग टू दैट आपको दुनिया लगेगी कि दुनिया इंटॉलरेंस है, इंटॉलरेंट है कि टॉलरेंट है, और कैसी है। सो जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि बेसिकली। जी, सो नाउ तो वी आर, हाँ जी, वी आर गोइंग टू टुवर्ड्स द एंड ऑफ आवर कॉन्वर्सेशन। एनी लास्ट मिनट मैसेज यू वुड लाइक टू शेयर विद आवर व्यूअर, अली अली भाई? आई वुड लाइक टू ऐड समथिंग ऑन पोएट्री, बिकॉज मैं खुद पोएट्री को बड़ा लाइक करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि लोग भी इसे फोकस करें पोएट्री को, क्योंकि 2 दिन हैं, आज जॉन का दिन है, कल इकबाल का दिन है, और उसके अलावा भी मैं कुछ शेयर करना चाहता हूँ। पोएट्री इंसान के विजन को मेरे ख्याल में ब्रॉड करती है, तो पोएट्री को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, और ख़ासतौर पर जब लैंग्वेज उर्दू की हो, तो मैं ख़ासतौर पर ये कहूँगा अपने पाकिस्तानी और इंडियन तो खैर सुन ही सकते हैं, उर्दू पोएट्री पढ़ नहीं सकते, तो मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आप पोएट्री को ज़रूर फोकस करें। और साथ ही साथ मैं अपने एक बड़े ही अजीज दोस्त हैं मेरे, यही मेरी यूनिवर्सिटी से ही, उनका एक आपको ऐड करूंगा कुछ। वो ये है कि उन्होंने एक शेर लिखा है, तू नहीं मानता मट्टी का धुआं हो जाना, तू नहीं मानता मट्टी का धुआं हो जाना, तो अभी रक्स करूं होके दिखाऊं तुझको। और दूसरा ये उनका शेर है, अब मेरा इश्क धमालों से कहीं आगे है, अब जरूरी है कि वजद में लाऊं तुझको। उनका मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ कि लाइक लोग आसपास अपने लोगों को जरूर देखें और ये जरूर ऑब्जर्व करें। मैं उनका नाम बताता हूँ, मुबशिर सईद है बीजीयू से, तो उनको लाइक मैं चाहता हूँ कि लोग उनको जरूर सुने, बड़ा अच्छा उन्होंने लिखा है, क्योंकि मैं खुद उनसे बड़ा इंस्पायर हूँ, तो उनको जरूर लिखें सुने। और उसके अलावा एक आले उमर हैं, लाइक एक स्टूडेंट ही हैं, उनका भी एक शेयर मैं सुनाना चाहूंगा, उनको भी जरूर फोकस करें। आपकी यूनिवर्सिटी में ही अगर जो बिजी हुए, मैं उनको बात करूंगा इस पे, और जो दूसरे सिटी से हैं पाकिस्तान के, मैं जरूर चाहूंगा कि वो इनको अप्रोच करें किसी ना किसी तरह, लाइक सुने जरूर, इन्होंने पब्लिश किया होगा तो उनकी बुक्स वगैरह या जो भी वो कुछ करते हैं उनको फोकस करें। अच्छा, आले उमर का एक शेर है, इन पे गालिब है, नहीं बल्कि उनका दूसरा सुनाता हूँ, दूसरा इश्क मेरी जान नहीं कर सकता, ये तेरा हाफिज़े कुरान नहीं कर सकता। तो ये बस दो इसलिए कम इसलिए सुना रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ कि आप लोग खुद उन्हें पढ़ने की कोशिश करें, तो बड़ा मजा आएगा। और इकबाल और जॉन की तो बात मेरे ख्याल में बहुत आगे की है, तो मेरी इतनी वो नहीं है कि मैं आपको उन पर बात करूं, तो उनको आपने खुद पढ़ा हुआ है, ऑब्जर्व किया, लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि जिन लोगों को हम ऑब्जर्व नहीं कर पाते उनको भी करें। और वो वैसे मैं ये ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि बहुत काफी प्लेटफॉर्म पर वो अक्सर बोलते ही रहते हैं, लेकिन फिर भी जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं ये चाहता हूँ कि वो इन लोगों को भी फोकस करें और पोएट्री को फोकस करें, क्योंकि ये वैसे ही बात आ गई, बातों में बात आ गई कि आप पोएट्री के 2 दिन पोएट्री से बड़े अटैच्ड हैं, तो मैं इसलिए मैं इन 2 मजीद शायर का आपको इंट्रोड्यूस करवा रहा हूँ, इनको जरूर फोकस करें इंशाल्लाह, और पोएट्री को फोकस करें, विजन ब्रॉड होता है। तो दैट्स ऑल फॉर माय साइड, एनी थिंग यू वुड लाइक टू ऐड प्रवीण पटेल? एंड अब बहुत अच्छा लगता है एब्सोल्युटली, आपसे बात करके कि आप मतलब कितने इनर्जेटिक हैं, एक तो दिन फ्रेश हो जाता है। लास्ट टाइम भी ऐसे ही था कि आपने मतलब कि ऐसे ही बस हमने रैंडम सी एक वीडियो बनाई थी, वो टॉपिक था ह्यूमैनिटी, आई थिंक हाँ ह्यूमैनिटी टॉपिक था, डेट मुझे याद है 21 मई थी और 10 o'clock इन द नाइट, तो ओह माय अभी आज गॉड, आज भी आज का याद रहेगा। आई एम बैड एट रिमेम्बरिंग,
बिलीव मी आई एम बैड एट रिमेम्बरिंग, मुझे कुछ भी याद नहीं रहता कुछ भी. तो मुझे तो ये भी याद नहीं रहता कि मैंने लाइक कॉल की थी, आगे सामने वाले ने नहीं उठाई तो वापस कॉल बैक करता तो मैं भूल जाता हूँ कि मुझे क्या बताना है. लेकिन मुझे वो इवेंट्स ज़रूर याद रहते हैं जिनको याद रखना चाहिए, तो जहाँ मैं कुछ लर्न कर जाता हूँ. तो वो लास्ट भी याद है, ये भी याद रहेगा इंशाल्लाह. तो क्या बात है, क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वो 21 मई और 10 o'clock वो नाइट वो सब भी याद है. क्या बात है रियली, तो आप अपने डिक्शनरी में से भूल जाए कि मेरे को याद नहीं रहता है कि मेरी मेमोरी अच्छी नहीं है, बिकॉज इतनी बढ़िया तो शार्प मेमोरी है कि यार देखो यू नो हमारे कॉन्वर्सेशन कब हुआ था, राइट? सो ये बात है. हाँ बहुत बहुत शुक्रिया आपका यू नो अली रजा भाई, यू आर द सेलिब्रिटी यू नो, एंड कैसे वक्त निकल गया पता ही नहीं चला. हालांकि हम लिटिल बिट यू नो मोर हो गए, मगर डेफिनेटली विल कंटिन्यू आवर सेशन नेक्स्ट टाइम. और आपने तो मेरे अंदर जी भी मैं भी पोएट हूँ एक्चुअली, तो वो भी जगह दिया, मगर मेरी शायरी शेर शायरी को फिर कभी यू नो. ओके जी, एंड आप बुक निकालें, आप बुक निकालें, और यू नो आई वुड लव टू हियर योर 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 पोएट्स टू यू नो योर पोएम्स टू यू नो. सो लेट्स मेक इट हैपन. Believe in your wildest dreams. Don't let anybody steal your dreams. Just do it now. If Trump can win, so can you. You're the celebrity day. You're the celebrity life. You are the celebrity. अच्छा ये प्रवीण एक लाइक ऐड करना चाहूंगा कि प्रवीण 6 मैराथन रन कर चुके हैं और हिमालय चढ़ने वाले हैं 2020 में. बुक लिखी है यू आर द सेलिब्रिटी और उसके बुक विनिंग ऑथर हैं और भी बड़े ही इन्होंने कारनामे सर अंजाम दिए हैं. वो बुक बढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा. अगर किसी को बुक चाहिए मेरे फ्रेंड में से तो मेरे पास एपड़ी वो मेरे से ले लेगा, मेरे पास ईमेल में है. तो नाइस टू मीट यू. अच्छा अच्छा आपके पास मेरे बुक की कॉपी है कि नहीं? और आप मना कनाडा में आएगा तो डेफिनेटली नो इन पर्सन मेरी पर्सनल क्या बोलते हैं वो ऑटोग्राफ कॉपी मिलेगी आपको इंशाल्लाह. और दूसरा अर्लीस्ट ये कर सकते हैं, आप अपनी बुक निकाले, इसके बाद यू नो मैं मेरी बुक भेजता हूँ, आप अपनी बुक भेजे. दो ऑप्शन मैंने आपको दिए, तीन ऑप्शन दिए एक्चुअली. आइदर हम जो पाकिस्तान आए तब वो करें, दूसरा आप कनाडा आए तब वो करें, और तीसरा ऑप्शन और फास्टेस्ट ऑप्शन ही है कि आप अपनी बुक निकालें, इसके बाद मैं मेरी बुक पोस्ट करता हूँ, आप अपनी बुक पोस्ट करें मेरे को. ठीक है, चॉइस इज योर्स. ओके, थैंक यू सो मच अली रजा जी. आज यूजुअली नो आपसे कॉन्वर्सेशन करके हमें भी अच्छा लगता है, हमारे देखने वालों को भी अच्छा लगेगा, बहुत कुछ सीखे भी हो गया हमारे कॉन्वर्सेशन से. एंड इट वॉज प्लेजर, एंड अगेन थैंक यू रिहाना लावला भाई फॉर गिविंग दिस अमेजिंग प्लेटफॉर्म सो आई कैन शेयर यू नो विथ माई गेस्ट द विजन, सो आई कैन यू नो make realize more than 1 billion plus people that you are the celebrity. Thank you, sir. Okay, I love you.